तो यहाँ पर वो अपने देश को एक बहुत ही सबलाइम प्लेस पे रख रहे हैं, बहुत लॉफ्टी वर्ड्स का यूज़ कर रहे हैं अपने देश इंग्लैंड के लिए। अ डस्ट होम इंग्लैंड बोर शेप्ड मेड अवेयर गेव वंस हर फ्लावर्स टू लव हर वेज टू रोम। तो कहीं ना कहीं यहाँ वो अपने कंट्री को एक मदर से कंपेयर कर रहे हैं कि किस तरह से इंग्लैंड ने उनको पाला पोसा, उनको हर चीज़ से अवगत कराया और अपने फूलों को दिया, अपने रास्तों को दिया घूमने के लिए। अ बॉडी ऑफ इंग्लैंड ब्रीदिंग इंग्लिश एयर वॉश बाई द रिवर ब्लेस्ड बाई सन्स ऑफ होम। एक ऐसा शरीर जो इंग्लैंड से बिलोंग करता है, जिसने इंग्लैंड की हवा में सांस ली है, उसकी नदियों पर जो है जल उसने धुला है, उनसे अपने आप को ब्लेस्ड बाई सन्स ऑफ होम, और अपने घर के सूर्य से वो आशीर्वाद प्राप्त हुआ है। एंड थिंक दिस हार्ट ऑल इविल शेड अवे अ पल्स इन इटर्नल माइंड नो लेस, है ना। और इस हृदय के बारे में सोचिए जिससे कि हर प्रकार की जो बुराई है वो शेड हो चुकी है। अ पल्स इन इटर्नल माइंड, इटर्नल माइंड मीन सबकॉन्शियस ब्रेन, क्योंकि मरने के बाद भी हमारी जो सोल होती है, जो उसमें एक एनर्जी होती है, वो हमेशा विद्यमान रहती है। नो लेस गिव्स समवेयर बैक द थॉट्स बाय इंग्लैंड गिवन हर साइट एंड साउंड। और कहीं ना कहीं उसके दिमाग में, उसके सबकॉन्शियस माइंड में वही विचार रहेंगे जो इंग्लैंड ने दिए हैं, उसी के नज़ारे, उसी के साउंड आवाज, ड्रीम्स हैप्पी एज पर डे, उसके वही स्वप्न जो उसके दिनों की तरह खुश हैं, एंड लाफ्टर लर्न टॉफ फ्रेंड एंड जेंटलनेस, है ना। उसकी हंसी खुशी, उनके मित्रों का ज्ञान, उनकी सज्जनता, है ना, उसका हृदय जो कि अब शांति में है, हमेशा वो इंग्लिश हेवन में रहेगा। मतलब इंग्लिश हेवन, इंग्लैंड को वो एक हेवन से कंपेयर कर रहे हैं कि इंग्लैंड जो है वो एक हेवन की तरह है, एक स्वर्ग की तरह है उनके लिए, और उनका हृदय उस स्थान पर हमेशा शांति में विद्यमान रहेगा।